ये है निप्पो की तरफ से आने वाला BLDC फैन। ये ऑर्डिनरी फैन के मुकाबले 70% बिजली सेव करता है और इसके साथ 2 रिमोट कंट्रोल मिलने वाले हैं। इसमें इस BLDC मोटर की 3 साल की वारंटी मिलती है। ये मल्टी कलर ऑप्शन में देखने के लिए मिलता है। ये 5 स्टार रेटिंग के साथ आता है। इसकी पावर कंजम्पशन मात्र 28 वोल्ट है। इसको हम रिप्लेस करने वाले हैं पुराने फैन से, क्योंकि पुराना फैन 90 वोल्ट तक की बिजली लेता है और वोल्टेज कम होने पर इसकी स्पीड भी कम ज्यादा होती रहती थी। लेकिन इस BLDC फैन में वोल्टेज कम ज्यादा होने पर स्पीड पर कोई फर्क नहीं पड़ता। जब हाई स्पीड पर इस निप्पो के फैन का लोड टेस्ट किया गया तो इसने मात्र 30 वोल्ट का लोड लिया और चल भी एकदम स्मूथ रहा था और इसकी स्पीड भी रिमोट से कंट्रोल हो रही थी। अच्छी बात यह है इसमें बहुत सारे मोड्स भी मिलते हैं। ये हमने खरीदा है मात्र 3000 रुपए का फ्लिपकार्ट से, लिंक कॉर्नर में है।